हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप लोग का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में बात करने वाले हैं साउंड के बारे में। अगर आपकी गाड़ी में भी कुछ इस तरह की साउंड आ रही है और आप परेशान है कि किस चीज़ की साउंड है आपके इंजन में से आ रही है, तो देखिए इस वीडियो को पहले। तो जैसा कि आपने दोस्तों सुना, इस गाड़ी में देखिए साउंड, ये हमने इसे दबा के भी रख लिया है। देखिए ये भी टाइट है, बावजूद उसके इस गाड़ी में आवाज़ आ रही है। और लोग परेशान हो जाते हैं, सोचते हैं कि इंजन में इतना क्यों साउंड आने लगा। तो ये मैं दिखाऊंगा, बहुत ही छोटा सा रीज़न है जिसकी वजह से देखिए कुछ ऐसा आपकी गाड़ी में भी आवाज़ आ सकती है और आप परेशान हो जाएंगे कि आपकी गाड़ी में अचानक से क्या हो गया है। तो ये आप सुनिए पहले। तो जैसा कि आप सुन सकते हैं, ये देखिए जो इसकी झंझनाहट है, साइलेंसर की जो जाली होती है वो अगर आपकी निकल जाती है, उसकी जो वेल्डिंग है वो टूट जाती है, तो ऐसी साउंड आपकी भी गाड़ी में आ सकती है दोस्तों। तो अभी मैं दूसरा एक साउंड भी आपको बता देता हूँ दोस्तों। साउंड से रिलेटेड देखिए एक दूसरा साउंड भी है, जो कि आमतौर पर हम सेल्फ मारते हैं तब आती है, और लोग परेशान रहते हैं कि किस चीज़ का साउंड है और ऐसा क्यों हो रहा है हमारे स्टार्टर के साथ में। तो ये सुनिए। तो जैसा कि आपने देखिए सुन लिया कि ऐसा आपकी गाड़ी भी घर घर करके देखिए जब आप सेल्फ मारते हैं तो ऐसा आवाज़ आती है। तो ये किस चीज़ की आवाज़ है मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। ये स्टार्टर वन वे की आवाज़ है। अगर आपके वन वे की जो बेरिंग होती है, बॉल्स वगैरह जो उसमें लगे होते हैं, वो अगर घस जाते हैं तो ऐसी साउंड चालू हो जाती है। आपका जो वन वे है प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाता, वो हल्का स्लिप होने लग जाता है, तो उसका साउंड है। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। ये दोनों साउंड जो कि देखिए, फर्स्ट जो साउंड था वो थोड़ा ज़्यादा तकलीफ़ वाला था, जो फाइंड आउट करना मुश्किल था, बट हमने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बता दिया दोस्तों। तो आप लोगों को वीडियो कैसा लगा दोस्तों, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन आती है। आई होप दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, गुड बाय। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, कीप स्माइल, ऑलवेज बी हैप्पी, टेक केयर।